हेलो फ्रेंड्स, आपके यूट्यूब चैनल मैथ्स विजार्ड में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, जैसे कि आपको पता है कि आप काफ़ी समय से KVS टायर 2 के रिज़ल्ट का आप वेट कर रहे थे। ठीक है, तो रिज़ल्ट बहुत सारे एग्ज़ाम के नहीं आए हैं, बहुत सारे एग्ज़ाम के डे बाय डे जैसे जैसे आपका डेज निकल रहा है, हर दिन कुछ ना कुछ रिज़ल्ट आपका आ रहा है। अब रिज़ल्ट आ गया तो जिसका टायर 1 क्लियर हुआ वो टायर 2 में अपीयर किया, जिसका टायर 2 में अपीयर किया और जो टायर 2 में अपीयर किया और टायर 3 में वही अपीयर करेगा, मतलब इंटरव्यू में, मतलब जो टायर 2 क्लियर किया वो आपका टायर 3 में जाएगा। तो अब लास्ट स्टेज आपका बचा हुआ है। तो टायर 2 में अगर आपका रिजल्ट आ गया है, ठीक है, अगर आपका रिजल्ट आ गया है तो आगे आपको क्या करना चाहिए, क्या प्लानिंग करना चाहिए, कैसे क्या कुछ करें जिससे कि आपका टायर 3 जो है वो क्या हो जाए, एग्ज़ाम क्लियर हो जाए। तो इसी के बारे में हम लोग आज इस वीडियो में बात करेंगे। हर एक मैंने कुछ पॉइंट को नोट डाउन किया है और मैं कोशिश करूंगा कि इस चीज़ों को बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करूं, और ये जो भी पॉइंट जो है आपको काफ़ी हेल्प करेगा टायर 3 एग्ज़ाम को क्या करने के लिए, क्रैक करने के लिए। और फाइनली जब आप टायर 3 एग्ज़ाम क्रैक कर लेंगे तो फिर आपको जो है वो फिर आपका मेरिट लिस्ट में आएगा और फाइनली आपका जो डेस्टिनेशन है वो आपको मिल जाएगा। तो चलिए बिना कोई देरी किए हुए हम लोग पॉइंट बाय पॉइंट बात करते हैं कि आपको जो है आफ्टर, अगर आपने जो भी आपका रिजल्ट आउट हो चुका है, जो भी आप पोस्ट से बिलोंग करते हैं, और अगर आपका रिजल्ट आउट हो गया तो आपको अब इसके बाद क्या करना चाहिए, क्योंकि आप पहले कन्फ्यूजन में था, आपका दिमाग कन्फ्यूजन में था कि अब टायर 2 का रिजल्ट आएगा नहीं आएगा, अगर मतलब आएगा तब तो तैयारी करेंगे, नहीं आएगा तो कैसे तैयारी करेंगे। तो फाइनली आपका बहुत सारे रिजल्ट आ चुका है, बहुत सारा रिजल्ट अभी आना बाकी है, लेकिन कुछ ही दिनों में आपको जो है वो जो आपका कन्फ्यूजन है, जिनका निकल गया उनका कन्फ्यूजन क्लियर हो गया कि हमको जो है अपीयर करना है, और जिनका रिजल्ट नहीं आया तो उनको अपीयर नहीं करना है। ठीक है, तो ये आपका आ गया, और आने वाले टाइम में आपको और भी अलग अलग पोस्ट के आपको रिजल्ट जो है वो देखने को मिलेंगे, और आपको पता चल जाएगा कि आप जो है वो टायर 2 आपका क्लियर हुआ है कि नहीं। अब टायर 2 क्लियर होने के बाद आपको क्या करना है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, उसी के बारे में हम लोग बारी बारी से डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो को आपको ध्यान से देखना है, कोई भी पॉइंट को आपको जो है स्किप नहीं करना है। तो आज का जो विशेष आपका जो बात है वो आपका क्या है, व्हाट आफ्टर KVS रिजल्ट टायर 2। टायर 2 के रिजल्ट के बाद आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहला बात मैंने लिखा है, फर्स्ट ऑफ ऑल प्रिपेयर योर डॉक्यूमेंट। सबसे पहली बात आपका क्या होना चाहिए, आपका डॉक्यूमेंट जो है वो प्रिपेयर होना चाहिए। मतलब जो भी आपका जो, अगर आप TGT से बिलोंग करते हैं तो एडवर्टीजमेंट में क्या लिखा हुआ था उसके अकॉर्डिंग आपके ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट, उसके बाद आपका BEd का सर्टिफिकेट, CTET का सर्टिफिकेट, और कोई एफिडेविट जब जो भी है, आपको एक बार जब कॉलिंग लेटर रिलीज होगा, इंटरव्यू लेटर, तो वहाँ पर लिखा भी रहता है, मेंशन किया हुआ रहता है। बाकी अगर आप YouTube पर टाइप कीजिएगा तो आपको सब मिल जाएगा कि कौन कौन सा एजुकेशनल सर्टिफिकेट का रिक्वायरमेंट होता है। सब कुछ को क्या कर लीजिए, अगर आपका अभी नहीं निकला है, कोई बाकी रह गया है, इसके पहले वाली वीडियो में मैंने आपको मेंशन किया था कि अगर आपने कोई डॉक्यूमेंट नहीं निकाला है तो आपको वो डॉक्यूमेंट को क्या कर लेना चाहिए, निकाल लेना चाहिए। अभी भी अगर आपने नहीं निकाला है तो अभी तो आपका इंटरव्यू का डेट पता नहीं चला है, तो प्लीज़ करके डॉक्यूमेंट्स को निकाल लीजिए, क्योंकि इतना मेहनत के बाद आप टायर 1 क्लियर किए, टायर 2 क्लियर किए, अब आपको टायर 3 के लिए अपीयर करना है। तो सबसे पहले आपका एजुकेशनल सर्टिफिकेट का चेकअप होगा, सब कुछ देखा जाएगा क्या आपने पार्टिकुलर एग्ज़ाम के क्राइटेरिया को फुलफ़िल करते हैं कि नहीं। उसके बाद अगर आप सारे क्राइटेरिया को फुलफ़िल करते हैं, आपके सारे डॉक्यूमेंट सही हैं, आपका परसेंटेज सही है, तो तब जा करके आपको जो है इंटरव्यू में अपीयर करने का अलाउड किया जाएगा। और अगर आपका हल्का सा भी डिफ़ॉल्ट रहा एजुकेशनल क्वालिफ़िकेशन में, रिज़ल्ट में कुछ आपका इशू रहा डॉक्यूमेंट्स में, तो आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। तो प्लीज़ इतना टाइम के बाद, इतना मेहनत के बाद आपने टायर 1 क्लियर किया, टायर 2 क्लियर किया,
तो आपको जो है डॉक्यूमेंट अच्छे से रेडी करके जाइए, नहीं तो हल्का सा भी कुछ आपका मिस्टेक होगा, कुछ ऐसा होगा और कोई डॉक्यूमेंट आपका रह जाता है तो फिर आपको इंटरव्यू में और इतना सारा आपका मेहनत जो है ऐसे ही बेकार चला जाएगा। तो प्लीज़ सबसे पहला काम आप क्या कर लीजिए, डॉक्यूमेंट्स को रेडी कर लीजिए। इंटरव्यू इज ओनली इंटरेक्शन एंड टीचिंग डेमो। देखिए उनको चेक करना था, पहला एग्ज़ाम में आपका जनरल पार्ट चेक किया गया, इंग्लिश चेक किया गया, हिंदी चेक किया गया, कंप्यूटर चेक किया गया, सब कुछ चेक किया गया। उसमें भी बहुत सारे कैंडिडेट अपीयर हुए थे, उसमें बहुत सारा कैंडिडेट डिस्क्वालीफाई हुए, ठीक है। तो वहाँ पर उन्होंने चेक कर लिया कि आपका इंग्लिश कैसा है, आपका हिंदी कैसा है, आपका कंप्यूटर कैसा है, सब कुछ चेक कर लिया। उसके बाद टायर 2 में आपका चेक किया गया कि आपके पास सब्जेक्ट स्किल कितना है, कितना आपके पास सब्जेक्ट स्किल है। फिर तब जा कर के आपको जो है वो टायर 2 आप क्लियर किया और तब जा कर के आपको टायर 3 के लिए आपका क्या आया, नाम आपका लिस्ट में आया। तो ये सब ऑलरेडी देख चुके हैं। अब आपका मेन काम है वो देखेंगे कि आप में क्या कैपेबिलिटी है। मतलब वो इतने एक्सपर्ट होते हैं कि 10 से 20 मिनट के इंटरेक्शन में वो आपको आइडेंटिफाई कर लेंगे कि आपका जो है मतलब पढ़ाने का मतलब पढ़ाते कैसे हैं, आपका क्या है और आप में क्या क्वालिटी है। वो 10 से 20 मिनट्स के इंटरेक्शन में वो तो मेन आपका इंटरव्यू में यही बचा हुआ है कि इंटरेक्शन करेंगे, आपका पढ़ाने के तरीका को देखेंगे, आपके कॉन्फिडेंस लेवल को देखेंगे, आपके बात करने के तरीका को देखेंगे और आपका उसी में हल्का सा एक कोई टीचिंग डेमो देखेंगे कि आप किसी पार्टिकुलर टॉपिक को आप कैसे पढ़ा सकते हैं। वो तो देख लिए कि आप में जनरल पार्ट का भी नॉलेज है, आपको सब्जेक्ट का भी नॉलेज है। अब यहाँ पर चेक होगा कि आप बातों को कैसे रखते हैं, कॉन्फिडेंटली कैसे रखते हैं, साथ ही साथ आपका टीचिंग डेमो कैसा है, कैसा आप पढ़ाते हैं, उसके बारे में वो चेक करेंगे और उसमें से जो सबसे बेस्ट कैंडिडेट रहेगा उसमें से उसका फाइनली उसका सिलेक्शन हो पाएगा। तो दो ही चीज़ आपको काम करना, बहुत ज़्यादा आपको डरना नहीं है कि इंटरव्यू ये है वो है ऐसे है वैसे है। बस इंटरव्यू आपका क्या है, इंटरेक्शन है, आपसे इंटरेक्ट किया जाएगा और इंटरेक्ट करके जो है वो पता लगाया जाएगा कि आप में क्या क्वालिटी है और टीचिंग डेमो आपको दिया जाएगा। आपको देखा जाएगा कि आपके पास नॉलेज है, लेकिन आप नॉलेज को डिलीवर कैसे करिएगा क्लास में, कौन सा टीचिंग मेथड अपनाइएगा जिससे बच्चे को इजीली वे में समझ में आ जाए। तो ये चीज़ आपको देखा जाएगा। आई होप कि आपको बहुत ही अच्छे से ये इंटरेक्शन का मतलब और टीचिंग डेमो का मतलब वही आपको समझ में आ गया होगा कि आपको करना क्या है, ठीक है। ये बात हो गई। थर्ड पॉइंट मैंने लिखा है, इफ़ यू आर टीजीटी एस्पिरेंट देन प्रिपेयर्ड सब्जेक्ट मैटर 6 to 10। अगर आप टीजीटी एस्पिरेंट हैं और टीजीटी एग्ज़ाम में आप क्वालिफाई किए हैं तो आपको जो है पार्टिकुलर सब्जेक्ट का मैथ्स है तो मैथ्स से आप क्लास 6 से लेकर के 10th का किताब का आपको पूरा पकड़ होना चाहिए, आपको टॉपिक्स पता होना चाहिए। हो सकता है कुछ क्वेश्चन पूछते और मान लीजिएगा आपसे 3 4 5 क्वेश्चन पूछा गया, अगर आप सारे क्वेश्चन का जवाब दे देते हैं तो आपको अपने आप में पॉजिटिव फील आएगा, कहीं ना कहीं आपको लगने लगेगा कि मेरा टायर 3 में भी सिलेक्शन होने वाला है। और अगर आप कुछ क्वेश्चन से रह जाते हैं, मान लीजिए 1-2 क्वेश्चन रह जाते हैं तो उसका बात अलग है, बट बहुत सारा क्वेश्चन मान लीजिए यहीं से पूछ दिया गया, बुक से पूछ दिया गया और लगातार आप 3 4 5 क्वेश्चन का जवाब नहीं दे पाए तो आपको थोड़ा सा नेगेटिव जो है वो फील आएगा और कहीं ना कहीं आपको लगने लगेगा कि मेरा सिलेक्शन टायर 3 में नहीं हो पाएगा। तो इसीलिए आपको जो है बिल्कुल तैयार, बिल्कुल भी आपको रिस्क नहीं लेना है। आपको 6 to 10 का किताब का नॉलेज होना चाहिए, बुक का नॉलेज होना चाहिए। मैथमेटिक्स सब्जेक्ट है तो आपको मैथमेटिक्स सब्जेक्ट का 6 to 10 का नॉलेज होना चाहिए। साथ ही साथ मैथ्स की बात करिए, साइंस का बात करिए, कोई टॉपिक जैसे ट्रिगोनोमेट्री है तो आपको 11-12 का भी थोड़ा बहुत उस टॉपिक से रिलेटेड नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि कभी कभी इंटरव्यूअर क्या करते हैं कि वो टॉपिक को 11 से लेकर के 12th में भी आपका इन्वॉल्व हो जाते हैं। कभी कभी क्वेश्चन पूछते सकते हैं, देते हैं, ऐसा देखा गया इंटरव्यू में। तो कोई टॉपिक आपका लिंकअप है, जैसे 10th का कोई टॉपिक जैसे ट्रिगोनोमेट्री है वो लिंकअप है तो आप उसको कर लीजिएगा, जीपीएपी है तो उसको कर लीजिएगा। ऐसे कुछ आप देख लीजिएगा, अपने टीचर से आपका पार्टिकुलर जो सब्जेक्ट बिलोंग करता है उससे देख लीजिएगा। थोड़ा सा अपने आपके जो कलीग्स होंगे, आपके जो टीचर्स होंगे उनसे एडवाइस ले लीजिएगा तो आपको वो अच्छे से समझा देंगे। साथ ही साथ आप पार्टिकुलर जिस सब्जेक्ट से आप बिलोंग करते हैं टीजीटी से, तो आप बहुत सारा वीडियो अवेलेबल है, ऑथेंटिक वीडियो देखिएगा,
वैसा वीडियो नहीं देखिएगा जो कंफ्यूज करे, ये करे वो करे। अपने देखने से पता चल जाता है कि कौन सा आपको सही में नॉलेज प्रोवाइड करवा रहा है। तो आप क्या करिएगा, उसके वीडियो को देख लीजिएगा, वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि 11th-12th के कौन से टॉपिक को, ऐसे आप अच्छे से पढ़ाई किए हुए तो आपको पता चल ही जाएगा कि आपको कौन कौन सा टॉपिक 11th-12th का भी कर लेना है। पूछ दिया गया तो अच्छी बात है ना कि आप जवाब दे दीजिएगा, और जब जितना ज़्यादा क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा आपके सिलेक्शन का चांसेस उतना ज़्यादा रहेगा। और मान लीजिए कुछ क्वेश्चन आपने नहीं जवाब दिया तो थोड़ा सा लगता है कि नहीं काश ये भी किया जा सकता है। तो पूरा फुल प्रिपेयर होकर के जाइए ताकि आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं हो और अपना सिलेक्शन एश्योर कर ले। क्योंकि टायर 1 एग्जाम दिए, टायर 2 एग्जाम दिए, अब आपका एक और एग्जाम बचा हुआ है, फाइनली तब जाकर के आपका सिलेक्शन हो पाएगा। ठीक है। इफ़ यू आर पीजीटी एस्पिरेंट देन प्रिपेयर्ड सब्जेक्ट मैटर। अगर आप पीजीटी से बिलोंग करते हैं और आपने पीजीटी का फॉर्म फिलअप किया था, आपका टायर 1 टायर 2 दोनों क्लियर हो गया था, तो आपको 11th-12th के टॉपिक पर बहुत अच्छे से पकड़ होना चाहिए। आपको 11th-12th का जो है वो टॉपिक बहुत अच्छे से आना चाहिए, क्योंकि 11th-12th से ही आपको पूछा जाएगा। और कुछ हो सकता है अगर आपको 11th-12th का पता है तो आपको 9th-10th का भी जो है टॉपिक आपको बहुत ही अच्छे से पता होगा ही। तो प्लीज़ आप उसको जो है वो क्या कर लीजिएगा, प्रिपेयर कर लीजिएगा, अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा, ताकि कुछ भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आप इजीली वे में जवाब दे पाइएगा। और फिर नहीं जवाब दीजिएगा तो आपको अपने आप में नेगेटिविटी लगेगा, समझ गए ना। तो आप बिल्कुल भी ये सब्जेक्ट मैटर को तैयार कर लीजिएगा 11th-12th का जो भी आपका सब्जेक्ट है। प्रिपेयर पेडागोगी अप्रोच क्वेश्चन एंड सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है वहाँ के इंटरव्यू में। पेडागोगी से कि बच्चा कमज़ोर है तो आप उसको कैसे बताइएगा कि उसको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाए। सिचुएशन कुछ आपको दे दिया जाएगा, तो सिचुएशन आपको दे दिया जाएगा कि ऐसे ये सिचुएशन रहेगा, बच्चा बहुत सारा आपका ये पढ़ाए आपको समझ में नहीं आया, बच्चे लोगों को समझ में नहीं आया, तो आपको क्या करना चाहिए। ये सब सिचुएशन बेस्ड अप्रोच डाल करके वहाँ के इंटरव्यूअर आपसे पूछेंगे। आपसे क्वेश्चन सब्जेक्ट मैटर से भी पूछा जाएगा, आपसे क्वेश्चन टीचिंग डेमो से भी पूछा जाएगा, और 1-2 पेडागोगी क्वेश्चन, ये आपका जो होता है पेडागोगी अप्रोच का और सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन का, वो भी आपसे पूछा जा सकता है। तो आपको फुल प्रिपेयर होकर के जाना है। क्वेश्चन कैसा भी पूछा जाएगा आपको जवाब देना है, और जवाब दे करके फिर अपना क्या करना है, सिलेक्शन को कंप्लीट करवा, मतलब टायर 3 भी आपको निकाल लेना है। तो ये सब का भी कहीं अगर आपके कोई, आप देख लीजिएगा यूट्यूब पर इतने सारे हैं, वहाँ से अगर आपको या कहीं से PDF का क्वेश्चन आपको मिल जाए सिचुएशन बेस्ड का, या फिर आपको कोई टीचर ऐसे अच्छे से प्रोवाइड करवा देते हैं तो वो भी आप उसको ले लीजिएगा। या फिर अगर आपके कोई कलीग्स हैं तो उनसे भी डिस्कस करके ये सब क्वेश्चन को तैयार कर लीजिएगा, तो काफ़ी आपको हेल्प करेगा। आपको फुल प्रिपेयर होकर के जाना है, क्वेश्चन कैसा भी आए आपको ईजिली वे में क्रैक कर लेना। अगर आप तैयार करके जाइएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आप जवाब दे पाइए। और आप सिर्फ ऐसे ही जाइएगा कि नहीं टीचिंग डेमो होगा और मेरा सब्जेक्ट से पूछा जाएगा और आपने पेडागोगी की क्वेश्चन तैयार किया ही नहीं, तो उस केस में क्या हो जाएगा, फिर ये वो चेक करेंगे कि आप में पेडागोगी का अप्रोच है कि नहीं, और फिर दिक्कत हो जाएगा आपको। तो इसलिए ये भी आपको ये कर लीजिएगा। देखिए सबसे बड़ी इम्प्रूव योर इंग्लिश कम्युनिकेशन। देखिए बड़ा ये जो है ना, ये बहुत बड़ा हॉट टॉपिक है। इंग्लिश में पूछा जाएगा नहीं पूछा जाएगा, हम तो हिंदी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो आपसे थोड़े पूछा जाएगा एकदम कि आप पूरा वेल इंग्लिश में बोलिए, नहीं ऐसा नहीं पूछा जाएगा। एक्चुअली आप देखिएगा तो केंद्रीय विद्यालय डिफरेंट लोकेशन में हैं, तो वहाँ पर अलग अलग कम्युनिटी के लोग बिलोंग करते हैं, अलग अलग रीजन के लोग रहते हैं, अलग अलग लैंग्वेज बोलते हैं। तो एटलीस्ट आपको इंग्लिश आना चाहिए ताकि अगर आपका पोस्टिंग कहीं अलग जगह पर हो तो आप इजीली वे में उनसे विद द हेल्प ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज यू आर एबल टू कोऑर्डिनेट विथ योर स्टूडेंट विद द हेल्प ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज। इफ़ यू डोंट नो what is the regional language of that particular location, in that case you are not able to communicate with the student, and if you know English you can communicate, you can coordinate with the student in a very effective way। इसलिए आपका तो ऐसे आप भी ट्राई कीजिएगा, जैसे मैं कुछ कोशिश किया ट्राई करने का, तो आप भी थोड़ा दिन कुछ कोशिश कीजिएगा, तो ये आपका उतना इम्प्रूवमेंट हो जाएगा जितना में आपका वहाँ इंटरव्यू में काम चल जाएगा, समझ गए। नहीं तो फिर अगर आप नहीं करिएगा, वो कुछ इंग्लिश में पूछ दिए और आप लगातार हिंदी में ही जवाब दे दिए, तो ये भी आपको
वो जज कर लेंगे कि अगर आप इंग्लिश आपको नहीं आएगा, अगर आप नॉर्थ से बिलोंग करते हैं, आपको साउथ में भेज दिया जाएगा, तो वहाँ के स्टूडेंट के साथ कैसे कोऑर्डिनेट करिएगा, उनको प्रॉब्लम। और इस केस में वो जज कर लेंगे, क्योंकि उनको ऐसे कैंडिडेट को चूज करना है जो जाकर के बहुत ही प्रॉपर वे में स्कूल में जाकर के डिलीवर करें। तो अगर आप ये काम नहीं कीजिएगा तो फिर क्या हो जाएगा, सिलेक्शन होते होते रह जाएगा, क्योंकि वो बैठे ही हैं उनको अच्छे से अच्छे कैंडिडेट को। तो आप ये ट्राई कीजिएगा, बहुत बड़ा इशू नहीं है, आप ट्राई कीजिएगा तो ये आपसे हो जाएगा। अभी डेट भी नहीं आया है, तो अभी से ही आप तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। अब तो लेट मत करिए, अब लेट करने से क्या फ़ायदा है, आपका रिजल्ट आ चुका है, आपको पता है कि मेरा टायर 2 में सिलेक्शन हो गया है, अब तो आपको प्रिपरेशन करना होगा। और जैसे ही सारा रिजल्ट आ जाएगा वैसे ही आपका शेड्यूल आ जाएगा, बहुत जल्द आ जाएगा। तो आपको बिल्कुल भी लेट नहीं करना चाहिए। मस्ट रीड न्यू NCERT बुक, आपको पता होना चाहिए क्लास 3 का, 4 का, 5 का, 6 का, 7 का, 8 का, 9th का, 10th का भी NCERT चेंज नहीं हुआ है, लेकिन 9th तक NCERT चेंज हो गया है। तो आप NCERT देखिए, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं। अगर आपके पास लैपटॉप है, टैब है, मोबाइल है, तो ncert.nic.in पर चले जाइए। वहाँ पर चले जाइए, जाने के बाद आप वहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा क्लास, सब्जेक्ट और कौन सा बुक पढ़ना चाहते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट आपका उसका PDF आपको मिल जाएगा। तो आप NCERT का जो है ये साइट पर जाकर के नया जो भी आपका जो भी टॉपिक है, कुछ नया ऐड ऑन हुआ है तो उसको भी प्रिपेयर कर लीजिएगा। हो सकता है कि वो आपको न्यू NCERT से कुछ टॉपिक ऐड हुआ है, कुछ टॉपिक को हटाया गया है, तो न्यू NCERT से आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा और न्यू NCERT से आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा। और अगर आप जवाब नहीं दे पाइएगा तो ऐसे ही समझेंगे कि यू आर नॉट ए परफेक्ट कैंडिडेट, आप परफेक्ट कैंडिडेट नहीं है, आपने न्यू NCERT बुक को पढ़ा नहीं है। अगर आपने न्यू NCERT बुक को पढ़ा नहीं है तो फिर आप बच्चे को कैसे पढ़ाइएगा, वैसे जज करेंगे, क्योंकि आप अपडेटेड नहीं हैं। तो हर चीज़ से आपको जज किया जाएगा और आप बेस्ट से बेस्ट कैंडिडेट को जो है वो चूज करेंगे। तो ये भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि न्यू NCERT का बुक जो आपको बिल्कुल पढ़ के जाना है, देख के जाना है। कुछ आपको नया मिले तो उसका टॉपिक तैयार कर लीजिए, नोट्स तैयार कर लीजिए, ताकि आप वहाँ पर अच्छे से बार बार थोड़ा सा रिवीजन कर पाएँ। और रिवीजन करने के बाद जो है वहाँ पर एग्ज़ाम जो है आप मतलब क्वेश्चन अगर आपसे पूछ दिया जाए तो आप जवाब दे पाएँ, क्योंकि वो बीच बीच से क्वेश्चन ऐसे पूछते हैं ताकि उनको पता चलना चाहिए कि कैंडिडेट वाकई में सही है कि नहीं, क्या वो न्यू NCERT पढ़ा है कि नहीं। तो ये भी आप बिल्कुल एक बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, आपको ये काम बिल्कुल करना चाहिए। इफ़ यू गेट अपॉर्चुनिटी टू टेक क्लासेस इट्स हेल्प यू इन टीचिंग डेमो। अगर आपको अभी से आपको पता चल गया, अभी तक आप एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे थे, कहीं पर भी आपने पढ़ाया नहीं है, कभी कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट में नहीं पढ़ाया है, कभी आपने स्कूल में नहीं पढ़ाया है, आपने अभी जस्ट एग्ज़ाम को, अगर आप पढ़ा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। आपको ये टीचिंग डेमो में वो जो पढ़ाने का जो क्वालिटी है, वो जो आपका टेक्नोलॉजी है, वो आपको काफ़ी टीचिंग डेमो देने में जो आपसे पूछा जाएगा, कोई टॉपिक को तैयार किए हैं या वो टॉपिक को प्रोवाइड करवाएंगे, तो इस केस में जो है वो काफ़ी हेल्प करेगा। लेकिन अभी तक आपने कभी भी किसी को नहीं पढ़ाया है, कभी भी किसी को कुछ बताया नहीं है, तो आप तो एग्ज़ाम क्वालिफाई किए, तो वहाँ पर वो दिख जाएगा। तो मेरे ख्याल से आपको जो है कहीं अगर आपको अपॉर्चुनिटी मिल रहा है कुछ दिन पर, फ्री ऑफ कॉस्ट में भी मिल रहा है या हल्का फुल्का कोई पैसा दे करके भी आपको दे रहा है। अभी मेरे को नहीं लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा पैसा फ़ी देखना चाहिए कि आपको इतना पैसा मिलेगा तो ही आप कहीं पढ़ाने जाइएगा। अभी तो आपको किसी भी तरीक़ा से अपना टीचिंग डेमो को इम्प्रूव करना है, और टीचिंग डेमो को इम्प्रूव करने के बाद आपको फाइनली क्या करना है, सिलेक्शन लेना है। तो मेरे ख्याल से आपको जो है कहीं पर भी क्लासेज का अपॉर्चुनिटी मिल रहा है, कोई छोटा मोटा स्कूल में, कहीं आपके दोस्त के कलीग्स के ये क्लास में, तो आपको बिल्कुल वहाँ पर कुछ क्लासेज लेना चाहिए, ताकि आपका जो है वो टीचिंग डेमो क्या हो जाए, बहुत ही अच्छे से इम्प्रूव हो जाए और बहुत ही अच्छे से टीचिंग डेमो आप वहाँ पर डिलीवर कर पाएंगे। क्योंकि अगर आप 10 दिन 20 दिन का वहाँ लगातार प्रैक्टिस कर लेते हैं टीचिंग डेमो को देने का प्रैक्टिस,
तो आप थोड़ा सा कॉन्फिडेंट फील करिएगा, मतलब आप में कॉन्फिडेंट आ जाएगा और वहाँ के 10 मिनट 5 मिनट के टीचिंग डेमो में बहुत ही ईजी वे में आप जो है जो भी टीचिंग डेमो जो भी टॉपिक है वो बहुत ही ईजी वे में आप क्या कर सकते हैं, डिलीवर कर सकते हैं। ऑल थिंग इज पॉसिबल, हर चीज़ पॉसिबल है। आप डर जाइएगा, अरे इंटरव्यू है, ऐसे है वैसे है, आप बहुत सारा वीडियो भी देखिएगा यूट्यूब पर और आप कंफ्यूज हो जाइएगा, ऐसे नहीं होगा बहुत प्रॉब्लम है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, नॉर्मल जो मैंने बात बताया वही आपको चेक किया जाएगा, आपसे इंटरेक्ट किया जाएगा, आपका देखा जाएगा आप में पढ़ाने का कैपेबिलिटी है कि नहीं। कुछ क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट से ही पूछा जाएगा, कुछ क्वेश्चन हो सकता है आपका न्यू एनसीईआरटी बुक से पूछ दिया जाएगा और आपका 10 से 20 मिनट तक का, ज़्यादा से ज़्यादा 20 मिनट आपका एक इंटरव्यू चलेगा, क्योंकि उनको भी लाखों का मतलब बहुत सारे कैंडिडेट का इंटरव्यू लेना है ना। एक ही कैंडिडेट का 1 घंटा 2 घंटा लेंगे तो फिर कैसे ले पाएंगे। तो इस केस में जो है हर चीज़ पॉसिबल है, बस पॉजिटिव अप्रोच के साथ आपको अपने आप के ऊपर क्या करना है, काम करना है और कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। आप अपने मेहनत के हेल्प से, आप अपने डेडिकेशन के हेल्प से हर चीज़ को क्या कर सकते हैं, पॉसिबल बना सकते हैं और दुनिया में हर चीज़ पॉसिबल है। तो आई होप कि मैं आपको समझाने का कोशिश किया कि आपको अभी क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कैसे आप इसको तैयारी कर सकते हैं। तो ये था थोड़ा पॉइंट। ऐसे ही मैं आपको छोटा छोटा वीडियो लाऊंगा, जो भी मेरे पास नॉलेज है, जो भी मेरे पास स्किल है, जो भी मैं आपको बता पाऊंगा तो आपको प्रोवाइड कराऊंगा और प्रोवाइड करा करके मतलब कोशिश करूंगा कि आपको कुछ हेल्प मिले। तो अगर आपको कुछ और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप प्लीज़ कमेंट में कमेंट करिएगा और मैं कोशिश करूंगा कुछ पार्टिकुलर टॉपिक पर, उस पार्टिकुलर चीज़ पर जो है, जो भी मेरे पास नॉलेज है उसके बेसिस पर मैं आपको उस टॉपिक पर वीडियो दूँ और फिर फाइनली आपका सिलेक्शन हो जाए। तो यही था। आई होप कि आपको सारे पॉइंट बहुत अच्छे से समझ में आया। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल से कुछ भी हेल्प मिला तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक है। जो भी इन्फॉर्मेशन होता है जो कि इम्पॉर्टेंट होता है, जहाँ से भी मेरे को मिलता है, मैं क्या करता हूँ उस टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ और उस टेलीग्राम चैनल मतलब वहाँ से आप क्या करिएगा, हमेशा अपडेटेड रहिएगा, कोई भी आपका इन्फॉर्मेशन जो है मिस नहीं होगा। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और एक आपका और स्टेज बचा हुआ है, इस स्टेज को क्वालिफाई कर जाइए, फिर आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा और जो आपका ड्रीम जॉब है वो आपको मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेहनत करिए, सिलेक्शन आपका हो जाएगा।